मंदिर की घंटी की आवाज दिमाग, शरीर और वातावरण तीनों को बदल देती है। कैसे? जब मंदिर की घंटी बजती है तो सिर्फ आवाज नहीं निकलती, वाइब्रेशन निकलती है। फिजिक्स के अनुसार हर ध्वनि एक फ्रीक्वेंसी वेव होती है। मंदिर की घंटी ऐसी धातुओं से बनाई जाती थी जो मल्टी हार्मोनिक रेजोनेंस पैदा करे। बेल मेटल एलॉय जैसे कॉपर, टिन, जिंक, निकल मिलकर कॉम्प्लेक्स साउंड स्पेक्ट्रम बनाते हैं जो सिंगल टोन नहीं बल्कि लेयर्ड वाइब्रेशन देता है। रिसर्च बताती है कि रिदमिक साउंड वाइब्रेशंस ब्रेन वेव्स को अल्फा थीटा स्टेट में शिफ्ट कर सकती हैं। यही स्टेट मेडिटेशन की होती है। जब घंटी की आवाज़ 5-10 सेकंड तक गूंजती है तो ऑडिटरी कॉर्टेक्स उस साउंड पर फोकस करता है और रैंडम थॉट्स टेम्परेरीली ब्लॉक हो जाते हैं। इसीलिए मंदिर में प्रवेश से पहले घंटी बजाना माइंड को प्रेजेंट मोमेंट में रीसेट करना होता है। घंटी बजाना पूजा नहीं, ब्रेन ट्यूनिंग प्रोसेस है। माइंड फिट लैब स्टॉकीज का काम है आध्यात्म का साइंस आप तक पहुंचाना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक तो बनता है।